क्या आप अपनी मैन्युफैक्चरिंग को नेक्स्ट लेवल पर ले जाना चाहते हैं? इंट्रोड्यूसिंग मेक 3D का पावरफुल इंडस्ट्रियल 3D प्रिंटर प्रथम X। इसका मैसिव बिल्ड वॉल्यूम देखिए, 1000 by 1000 by 600 mm। अब लार्ज इंडस्ट्रियल प्रोटोटाइप्स और फंक्शनल पार्ट्स बनाइए सिंगल पीस में, बिना किसी असेंबली के। हाई परफॉर्मेंस प्रिंटिंग के साथ प्रथम X मल्टीपल मटेरियल सपोर्ट करता है, PLA, PETG, TPU, और जब बात आती है प्रोडक्टिविटी की, तो प्रिंटिंग स्पीड्स अप टू 120 मिलीमीटर्स पर सेकंड इंश्योर करती हैं फास्ट एंड एफिशिएंट मैन्युफैक्चरिंग। बड़ा बिल्ड वॉल्यूम, वर्सेटाइल मटेरियल सपोर्ट और इंडस्ट्रियल ग्रेड परफॉर्मेंस, ये सब मिलता है एक ही मशीन में। प्राउडली मेड इन इंडिया और स्पेशली डिजाइन है हेवी ड्यूटी इंडस्ट्रियल एप्लीकेशंस के लिए। विजिट make3d.in और डिस्कवर करिए 3D प्रिंटर प्रथम X।